हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है नए वीडियो में। वेलकम टू इंडियन फार्मिंग जोन। देखिए, यहाँ पर हम धूप करने वाले हैं आज मिर्ची में। आगे आपको वीडियो में दिखाएंगे, ठीक है। जिसको भी पता हो ये धूप मिर्ची में किस लिए किया जाता है वो मुझे कमेंट में बताएं, ठीक है। आप सभी को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।